सब गाइस मैं ऋषिकेश के साथ स्वागत है आपका चैनल की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम एक मिनी वॉशिंग मशीन बनाने वाले हैं जिसे आप अपने स्कूल या फिर साइंस प्रोजेक्ट में बनाकर यूज़ कर सकते हो। और ये जो वॉशिंग मशीन है ये बस वेस्ट सामान से बन जाता है। आपके घर में जो वेस्टेज बचा होता है उससे ये बहुत ही ईजी तरीके से बन जाएगा। आप मेरी वीडियो पूरा देखना तभी आपको समझ आएगा कि मैंने इसे कितनी अच्छी तरीके से बनाया है। और अगर आपको ऐसी ही वीडियोज़ को देखना अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए इस प्रोजेक्ट को बनाना शुरू करते हैं। गाइस देखा आपने कि ये जो हमारे जो क्लॉथ को इतने अच्छे तरीके से ये जो मेरा वॉशिंग मशीन है बहुत ही अच्छे तरीके से इसने साफ़ कर दिया है। और अगर आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा तो मुझे फीडबैक देने के लिए कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट कर दे। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में।